सब्सक्राइब कीजिए ट्रिक्स एंड हैकिंग यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए फॉर लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक और आप देख रहे हैं ट्रिक्स एंड हैकिंग। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हम कैसे अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे दोस्तों कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये लाल बटन आपको दिख रहा है, इस पर दबाएं। दबाने के बाद आपके सामने ये खुलेगा घंटा वाला बटन, आप इस पर भी क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोस जो बनेगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जाना होगा अपने प्ले स्टोर में। वहां जाके आपको लिखना होगा माई रिंग टोन माई नेम। ये लिखिए और ये लिखने के बाद आपके सामने ये खुलेगा। आपको इनमें से ये वाला ऑप्शन चूज करना है। ये आपको यहाँ पर इसका लोगो आपको ब्लू कलर में दिख जाएगा। फिर से आपको दिखाता हूँ, ये वाला, इस पर क्लिक कीजिए और चलिए मैं आपको इसके बारे में कुछ बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर इसके डाउनलोड भी बहुत ज़्यादा ही है, 100,000 है। रेटिंग भी बहुत अच्छी मिल रखी है इसको। अब इसकी इमेजेस देख सकते हैं। चलिए मैंने इसे पहले इंस्टॉल कर रखा है तो मैं इसे ओपन करूँगा। ओपन करते ही आपके सामने ये खुलेगा, आप स्टार्ट पे क्लिक कीजिए। मैं आपको कुछ अपनी पुरानी वाली दिखा देता हूँ ताकि आपको बाद में बोरिंग ना लगे। ये देखिए मैंने कुछ पहले बनाई थी। The phone. Mr. Abhishek, pick up the phone. Mr. Abhishek, pick up the phone. मैं आपको एक और दिखाता हूँ। Mr. Abhishek, your phone is ringing. Please pick up the phone. जैसे कि आपने देखा, आप अपने नाम की और को पीछे कोई भी बैकग्राउंड म्यूजिक लगा सकते हैं आप अपनी चॉइस से। तो यहाँ मैं अपना लिखता हूँ। आप यहाँ जो भी लिखेंगे थोड़ा लंबा लिखिएगा ताकि थोड़ा लेट तक चलता ना तो अच्छा लगता है। यहाँ मैंने लिखा है मिस्टर अभिषेक प्लीज पिक अप द फोन। आप यहाँ कुछ भी लिख सकते हैं जो आपको मनपसंद हो और यहाँ पर आप प्ले करके देख लीजिए पहले। Mr. Abhishek, please pick up the phone. देखिए यहाँ पर बहुत अच्छे से बैठ गया। हम नेक्स्ट करेंगे। ये थोड़ा डाउनलोडिंग ले रहा है। आप चलिए जल्दी हो गया आज तो। चलिए यहाँ पर अपना म्यूजिक सिलेक्ट करते हैं। मैं यहाँ पर अभी कोई भी म्यूजिक ऐसे ही आपको दिखाने के लिए कर लेता हूँ सिलेक्ट। आप चाहे तो कुछ भी कर सकते हैं। चलिए मैं ये कर लेता हूँ। आप अपनी मनपसंद से कुछ भी कर सकते हैं और यहाँ आपने कोई भी फाइल नेम दे दीजिए। यहाँ मैंने इसको दे दिया, चलिए 3 दे दिया। और ये थोड़ा सेव होने में थोड़ा सा टाइम लेगा, 1 मिनट के करीब। तो आप मेरी वीडियो को थोड़ी आगे बढ़ा के देख लीजिए क्योंकि मैं इसको पॉज नहीं कर सकता। अगर मैं इसको पॉज करूंगा तो आपको ये लगेगा कि मैंने कुछ सेटिंग करी है। आप चाहे तो इसे आगे कर सकते हैं, थोड़ा प्रोसेसिंग लेता है ये। बस ये अभी हो ही जाएगा थोड़ी सी टाइम में, हल्का सा, बस 5-6 मतलब 20 सेकंड और लगेगा कम से कम, बस हो जाएगा। देखिए आपके सामने ही हो गया रेडी। मैंने यहाँ पर ये 3 के नाम से सेव किया था। मैं आपको फिर से प्ले करके दिखाता हूँ। Mr. Abhishek, please pick up the phone. Mr. Abhishek, please pick up the phone. Mr. Abhishek, please pick up the phone. Mr. Abhishek. इसमें बैकग्राउंड म्यूजिक इसलिए नहीं बजा क्योंकि जो मैंने म्यूजिक चूज किया होगा वो शायद थोड़ा लेट शुरू होता हो, इसलिए इसमें नहीं बजा। बाकी आप ऊपर देख सकते हैं। Mr. Abhishek, your phone is ringing. Please pick up the phone. ये कैसे Mr. Abhishek. कैसे इसमें अपने आप ही म्यूजिक बज रहा है। इसमें देखिए आप। Mr. Abhishek, pick up the phone. Mr. Abhishek, pick up the phone. ऐसे ही आप कोई भी म्यूजिक लगा के अपनी रिंगटोन बना सकते हैं और यहाँ से आप शेयर कर सकते हैं। शेयर कर लीजिए आप कहीं भी इसको। फिलहाल के लिए तो आप व्हाट्सएप कर दीजिए किसी को, आप चाहे तो। या आपकी गैलरी में वैसे मीन्स आपके म्यूजिक लिस्ट में ये सेव हो चुका होगा, आप जिस नाम से इसको सेव करेंगे। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। ओके।